बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी किस तरह नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश को ख़त्म किया जा सकता है। ये बहुत ही आसान नुस्खा है, इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। ये नुस्खा बताने से पहले मैं सबसे कहना चाहती हूँ, जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुँच सके। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी तो किसी भी वक्त किसी को भी अपना शिकार बना सकता है। सर्दियों में ज़ुकाम होना एक आम सी बात है, लेकिन ज़ुकाम अक्सर धूल मिट्टी की वजह से भी हो जाता है। इस मर्ज की इब्तिदा में तबीयत सुस्त रहती है, सर में दर्द रहता है और परेशानी पर ऐसा लगता है किसी का बोझ हो। ऐसी सूरत हाल में आपको डॉक्टर की ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन मैं आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगी जिससे आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंशाअल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आप इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप देख ही सकते हैं मैंने रखी है कलौंजी। कलौंजी तो आपको पता ही है कितनी फ़ायदेमंद है हमारी ज़िंदगी के लिए। कलौंजी का नाम तो आपने सुना ही होगा, जैसे मुख्तलिफ खानों का जायका बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जबकि सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी इसके इस्तेमाल के फ़ायदे मिलते हैं। तो चलिए व्यूअर्स, अब हम स्टार्ट करते हैं इस नुस्खे को बनाना। ये देखिए व्यूअर्स, सबसे पहले मैंने लिया है 1 कप पानी और उसको बॉयल करने के लिए चूल्हे पर रख दिया था। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1 टेबलस्पून कलौंजी, 1 चाय का चम्मच कलौंजी। आपने भी इस तरह ये चाय रेडी करनी है और इसको पीना है। हम वेट करेंगे इसमें अच्छी तरह बॉयल आ जाए और ये अच्छी सी चाय तैयार रेडी हो जाए। फिर मैं आपको बताती हूँ किस तरह हमें इसका इस्तेमाल करना है। ये बहुत ही आसान भी है और बहुत ही मुफीद भी है हमारी सेहत के लिए। आप इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ये हमारी ब्लैक टी रेडी हो गई है। आपने इसका इस्तेमाल इस तरह करना है, आपने दिन में 1 दफ़ा इसको पी लेना है। इससे आपको इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। आपके सीने का बलगम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और अगर आपका मोटापा ज़्यादा है, आप इसको ख़त्म करना चाहते हैं तो आप इसमें नींबू भी ऐड कर सकते हैं। इंशाल्लाह मोटापे में भी फ़ायदा होगा। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़।